कभी कभी जब आप चीखते हैं तो लोग आपको कहते हैं गॉड ब्लेस यू। पता है क्यों कहते हैं? सत्य ये है कि कई साल पहले जब यूरोप के अंदर प्लेग नाम की एक बहुत बड़ी बीमारी फैली थी, उस टाइम पे सबसे पहला सिम्टम था स्नीजिंग, यानी कि छींकना। और छींकने के टाइम पे बहुत सारे लोगों ने उन्हें बोलना शुरू किया गॉड ब्लेस यू जा, ताकि वो अपने आप में मोटिवेट रहे और बहुत जल्दी रिकवर करे। और ये बीमारी इतने लंबे टाइम तक चली थी, जिसकी वजह से लोग बार बार स्नीजिंग पर गॉड ब्लेस यू बोलते रहे, और वो चीज आज दिन तक चलती आ रही है। सो नेक्स्ट टाइम जब भी आप स्नीज करें तो आपको इसका आइडिया रहना चाहिए कि आपने गॉड ब्लेस यू क्यों कहा। सो ऑलवेज रिमेंबर, आपकी पूरी लाइफ डिपेंड करती है आपके बिलीफ पर। दैट्स इट।